क्या आप जानते हैं रेलवे के लोको पायलट और एरोप्लेन के पायलट की सैलरी कितनी होती है? इनमें से किसको ज्यादा पैसे दिए जाते हैं, चलिए जानते हैं। जब इंडियन रेलवे में कोई नया लोको पायलट बनता है तो उसको सबसे पहले मालगाड़ी चलाने को दी जाती है, जिसके लिए उसे 25 से 35 हजार रूपए दिए जाते हैं। फिर 2 साल की ट्रेनिंग के बाद इन्हें लोकल ट्रेनें चलाने को दी जाती है, जिसके लिए इन्हें महीने में 35 से 50 हजार रूपए की सैलरी दी जाती है। फिर 5 साल के एक्सपीरियंस के बाद इन्हें एक्सप्रेस ट्रेनें चलाने को दी जाती है। उनके बाद इनकी सैलरी 80 हजार से 1,20,000 रूपए तक बढ़ जाती है। बात करें हवाई जहाज के प्लेन के पायलट की सैलरी की, तो इनकी शुरुआती सैलरी ही 2 से 3 लाख रुपए पर मंथ होती है, जिनको प्राइवेट प्लेन उड़ाने के 2 से 4 लाख रुपए और कमर्शियल प्लेन उड़ाने के 3 से 10 लाख रुपए